नमस्कार, फिर पैसा बोलता है में आपका स्वागत है। आज मार्केट में है न्यूज़ क्या है? कल मार्केट में क्या हुआ? कल तो मार्केट में 300 पॉइंट डूब गया। जब मैं बात कर रहा था 150 160 पॉइंट नीचे था। उसके बाद मार्केट में ब्रिलियंट रिकवरी हुआ, पॉजिटिव गया। उसके बाद फिर से एफआई ने बेचना शुरू की और बेचते रहे, निरंतर बेचते रहे और लगभग 320 पॉइंट नीचे होकर 23,000 के आसपास मार्केट क्लोज हुई। एक समय तो 23,000 को ब्रेक कर कर 22,976 तक पहुंच गई है निफ्टी। आज निफ्टी क्या कर रही है? जब मैं बात करने के लिए तैयार हो रहा था, निफ्टी 33 पॉइंट ऊपर है। बैंक निफ्टी 125 पॉइंट नीचे है। जब बैंक निफ्टी नीचे आती है तो निफ्टी भी नीचे आती है। सो शायद निफ्टी में भी बड़ा करेक्शन आज हो सकता है, नहीं तो ये डेड कैट बाउंस ही होगा। एफआई बेचने के लिए तैयार हो रहे हैं और अपना जो रिटेल का पैसा लेके डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल जुआ खेलने के लिए तैयार हैं। जैसे उन्होंने जोमेटो में क्वालिफाइड क्यूआईपी इश्यू को सब्सक्राइब करने में एक बड़ा रोल अदा किया था। उस समय जोमेटो पीक में था। उधर से जोमेटो गिर गिर कर लगभग 35% नीचे ट्रेड हो रही है। तो ये आपका पैसा है, जुआ हो रही है। आज भी डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स उसको मार्केट को बचाने की कोशिश करेंगे। क्या होगा अंत में पता लगेगा, लेकिन करेक्शन निश्चित है। मेरे ख्याल से 22,000 तक मार्केट नीचे आ सकती है। लगभग 5,000 पॉइंट करेक्ट हो सकती है। 21,500 तक भी पहुंच सकती है, क्योंकि 26,500 का 20% होता है 5,200। अगर आपने 26,500 से 5,200 निकाल लेते हैं, 21,200 21,300 तक पहुंच सकती है। वो 20% पॉइंट है। अब मार्केट 15% की ओर जा रही है, लेकिन कहाँ एक मेजर सपोर्ट मिलेगा, वो रहेगा 20% सपोर्ट लाइन। वो तब बेयर मार्केट में बदल जाएगी। क्या मार्केट उधर जा सकती है? बिल्कुल जा सकती है। क्यों? पहला कारण ये है कि हमारे कंपनी की अर्निंग्स इतनी अच्छी नहीं है। हमारा वैल्यूएशंस बहुत रिच है। 2, S&P 500 ने पिछले एक साल में डॉलर टर्म्स में 25% रिटर्न दी है और इंडियन स्टॉक मार्केट ने 2% रिटर्न दी है। तीसरा पॉइंट, रुपया प्रेशर में है, 90 तक जा सकता है। अगर प्रेशर बिल्डअप हो गया तो 95 तक जा सकता है। तो अगर आप एफआईए होते तो 86 में बेचेंगे और 95 में खरीद कर 10% की मुनाफा स्ट्रेट अवे देखेंगे। तो एफआईए को सेल करने के लिए बहुत बड़ा इंसेंटिव है। चौथा पॉइंट, ट्रंप टैरिफ डालने वाले हैं। सब जगह टैरिफ डालेंगे और ब्रिक्स नेशन के लिए उन्होंने 100% का टैरिफ डाला है। भारत में एक प्रॉब्लम है कि अनेक देशों के साथ उनका ट्रेड डेफिसिट है, लेकिन अमेरिका एक ऐसा देश है जहां उनका ट्रेड सरप्लस है। तो प्रेशर हमारे ऊपर बहुत बढ़ेगा। तो अगर अमेरिका में रेट कट की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि ट्रंप टैरिफ कर कर प्राइस को ऊपर कर रहे हैं। ऑलरेडी भारत ने स्वीकार कर लिया है कि 18,000 लोग, उनके जो भारत की नागरिक हैं वो इलीगल माइग्रेंट हैं, उन्हें वापस लेने की नंबर ऑफ एक्चुअल नंबर जो नंबर हैं उधर, वो रहेगा 7.5 लाख। ये सब गुजरात, हरियाणा, पंजाब से जा रहे हैं। तो ये प्रेशर पॉइंट है। और दूसरा प्रेशर पॉइंट है कि H1B का मिनिमम सैलरी $10,000 तक पहुंच जाएगा। तो जो H1B की बिजनेस है वो खत्म हो जाएगा और हमारा छोटे छोटे जो आईटी कंपनीज हैं उन पे तो बड़ा प्रेशर आएगा। टीसीएस, इन्फोसिस, एचसीएल में नहीं आएगा, लेकिन सब जगह प्रेशर आएगा और ऑलरेडी रिच वैल्यूएशंस करेक्ट होगी। भारत में कंजम्पशन स्लो डाउन है अर्बन एरिया में। आज जो हिंदुस्तान यूनिलीवर की रिजल्ट आ रही है उसमें वो रिफ्लेक्ट करेगा, वो भी प्रेशर पॉइंट है। लेकिन हमारे स्टॉक्स हैं जो करेक्ट नहीं हुए हैं, क्योंकि हमने डीप वैल्यू स्टॉक्स कंसिडर किए हैं। गोल्ड ने एक नया रिकॉर्ड कायम कर दी और ये रिकॉर्ड 7,525 तक पहुंच गई है 22 कैरेट गोल्ड। अगर आप 3% की टैक्स लगाते हैं
तो लगभग 7,800 रुपया के आसपास हो गया है। 24 कैरेट गोल्ड बहुत अच्छा खबर 8,200 के पास के ऊपर चला गया है। अगर आप 3% लगाते हैं तो 8,450 रुपया के आसपास है। तो अगर 50 रुपया और आ जाता है, मेरा पहला टारगेट था गोल्ड का 8,500 रुपया, वो मिल जाएगा। तो अगर 600 रुपया ऊपर गया तो 22 कैरेट गोल्ड भी विद जीएसटी आसपास 8,500 के पास आ जाएगा, जिसे मैंने किया है कि वो हो जाएगा 18 महीना में। शायद 18 महीने में के पहले ही हो जाए ये नया रिकॉर्ड, क्योंकि गोल्ड ने 11 हफ्ता का नया कीर्तिमान आज स्थापित किया है, $2,750। एक सिनारियो है, एक रेंज ऑफ पॉसिबिलिटीज में एक पॉसिबिलिटी है कि गोल्ड 3,500 तक पहुंच सकती है अगले 18 महीने में। इसका मतलब है 30% का इजाफा इधर से। अगर ऐसा होता है तो रुपया 95 टू 97 तक पहुंचती है। दोनों को मिला के गोल्ड 10,000 तक पहुंच सकता है भारत में। तो ये सब कब होगा हमें पता नहीं, लेकिन चांसेस हैं। तो आज क्या हुआ है कि कल्याण ज्वेलर्स में परसों एक रैली था, कल एक बड़ा करेक्शन हुआ था। क्यों करेक्शन हुआ था? क्योंकि ओनर ने एक कंपनी की उनकी प्रमोटर स्टेक को प्लेज कर दी। मार्केट को कॉन्फिडेंस नहीं है तो स्टॉक गिर गई। टाटा न्यूज में टाटा इंडिया नंबर 1 ब्रांड बन गई, ग्लोबल में टॉप 60 ब्रांड्स में है। इनका ब्रांड पोजीशन बहुत तगड़ा है। रिलायंस बजाज भी ये टॉप ब्रांड्स में आ रहे हैं। प्रोमोटर इंटीग्रिटी को पता लगाने के लिए ये ब्रांडिंग बहुत यूजफुल है। अगला न्यूज़ है टाटा टेक्नोलॉजीज में कम हुई है, 799 तक पहुंच गई है, लेकिन अभी भी हीरे का सुई है, नेट प्रॉफिट फ्लैट है। अगर स्टॉक का दाम 500 के नीचे आता है आईपीओ के आसपास, तब हम देख सकते हैं। अभी हम कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ देखेंगे। टाइटन ने एक नया सब्सिडरी है, कई साल से होसूर में है। इसे टाइटन प्रिसिशन एंड ऑटोमेशन प्राइवेट लिमिटेड कहा जाता है। ये प्रिसिशन पार्ट्स एयरक्राफ्ट के लिए बनाती है। आप लोगों को मैंने न्यूज़ दिया था कि टाटा ने पेगाट्रॉन और विंस्टन की 2 एप्पल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स खरीद ली है। लगभग 26% एप्पल की मैन्युफैक्चरिंग भारत में टाटा से हो रही है। वो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स बनाने के लिए चेन्नई के पास एक बड़ा प्लांट बनाएंगे। ये प्रिसिशन इंजीनियरिंग एंड ऑटोमेशन कंपनी। तो ये रहा है एक नया ज्वेलर जो सिर्फ 6 स्टोर्स में है। उन्होंने आईपीओ किया। उस आईपीओ में 350 बार उनका ओवर सब्सक्रिप्शन हुआ और आज 100% प्रीमियम में वो लिस्ट हो रहा है। उस कंपनी का नाम है कबरा ज्वेलर्स। सो कबरा ज्वेलर्स 100% प्रीमियम में लिस्ट होने जा रही है। उनका ब्रांड नेम है के ज्वेलर्स। तो इसीलिए कल्याण और टाइटन की वैल्यू भी अभी भी ज्यादा है। मैंने रिलायंस कंज्यूमर प्रोडक्ट्स ने एसआईएल नाम का एक ब्रांड से 51% खरीद ली है। ये मसाला और अनेक जैम्स ये सब मैन्युफैक्चर करती है। इससे वो हिंदुस्तान यूनिलीवर और टाटा को तगड़ा कंपटीशन देना चाहती है। आज के लिए इतना ही। आपने इस पॉडकास्ट को सुना, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। हो सके तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबाएं। इस वीडियो को अपने दोस्त और रिश्तेदार के पास भेजें और उनको देखने के आग्रह करें। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।